ओम जी नमस्कार। इस वीडियो में वात, पित्त, कफ, प्रकृति रोगों के लक्षण और दूर करने के लिए हरितकी हरड़ कैसे खाना चाहिए, कैसे लेना चाहिए, इन संबंध में बोल रहा हूँ। कफ प्रकृति व्यक्ति अर्थात सर्दी, जुकाम, नजला, अस्थमा, टीबी रोग, गले का रोग, नाक, कान, फेफड़े के रोगों से पीड़ित व्यक्ति को हरतिकी और संधा नमक या सौंठ के साथ समान मात्रा में गुनगुने जल से लेने से कफज विकारों का शमन होता है। आधा चम्मच से 1 चम्मच हरतिकी, आधा से 1 चम्मच सौंठ का चूर्ण या संधा नमक प्रतिदिन लें। इसी तरह पित्तज विकारों से पीड़ित व्यक्ति हरतिकी का चूर्ण आधा से 1 चम्मच, मिश्री आधा से 1 चम्मच मिलाकर खाने से पेट संबंधित और प्रजनन अंग संबंधित समस्त बीमारियों का शमन होता है। दोनों बराबर मात्रा में लें। वातज प्रकृति अथवा वात संबंधित विकारों से पीड़ित व्यक्ति को घी के साथ समभाग मिलाकर खाने से दर्द, जकड़न, झिंझिनाट, कंपन, नस नाड़ियों में ब्लॉकेज, अर्थराइटिस, सूजन, सियाटिका, गांठ, ट्यूमर, वेरिकोज वेन्स आदि वात संबंधित रोगों का शमन होता है। प्रतिदिन आधा से 1 चम्मच हरतिकी और आधा से 1 चम्मच घी सम परिमाण मिलाकर लें। इसी तरह हरड़ को गुड़ या गौमूत्र के साथ खाने से समस्त व्याधियों में विशेष लाभ होता है। 2-2 ग्राम अर्थात आधा चम्मच मिलाकर लें। परंतु सावधानियाँ क्या क्या है, इन संबंध में मेरा दूसरे वीडियो देख ले। इसी तरह वातज रोग, पित्तज रोग, कफज रोग में क्या क्या नहीं खाना चाहिए, परहेज करें, पानी कब कैसे कितना पीना चाहिए, इन संबंध में मेरा दूसरे वीडियो देख ले। डिस्क्रिप्शन के नीचे लिंक दिया गया है। यदि मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, एक बार ज़रूर कर लीजिए। नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक कीजिए। सभी को ओम नमस्कार।